हेलो दोस्तों, गुड मॉर्निंग। आज हम एक और मुद्रा पे बात करेंगे। मुद्रा का नाम है अग्नि मुद्रा। इस मुद्रा को बनाने का तरीका है, आप अपने दोनों थंब को ऐसे जोड़ लीजिए। ये देखिए, ये बन गई अग्नि मुद्रा। और इसको आराम से अपने ऐसे सामने या ऐसे कहीं पे भी रख करके आराम से बैठ जाइए। बैठ करके इस मुद्रा को बनाइए। इस मुद्रा को खड़े खड़े मत बनाइएगा, ठीक है। इस मुद्रा के फायदे क्या हैं? इस मुद्रा को बनाने से हमारी वेट लॉस की समस्या खत्म हो जाती है। जो वेट बढ़ रहा है हमारा, वो नॉर्मली वहीं पर रुक जाता है और धीरे धीरे वो खत्म भी होने लगता है। नंबर दूसरा, इस मुद्रा को बनाने से पुराने से पुराना सर्दी की प्रॉब्लम, नज़ला की प्रॉब्लम या खांसी आने की प्रॉब्लम खत्म हो जाती है। जिनके अंदर कफ बन रहा है वो कफ भी खत्म हो जाता है बनना। इस मुद्रा को कब नहीं बनाना है और किसे नहीं बनाना है? इस मुद्रा को जिनको बीपी की प्रॉब्लम होती है, ब्लड प्रेशर की प्रॉब्लम होती है, वो इस मुद्रा को बिल्कुल नहीं बनाएंगे। जिन्हें हाइपर टेंशन रहता है वो भी इसको नहीं बनाएंगे। जिन लोगों को जरूरत से ज़्यादा दुबले हैं, जो जरूरत से ज़्यादा दुबले हैं, वो भी इस मुद्रा को नहीं बनाएंगे। इस मुद्रा को कोशिश कीजिए गर्मी के दिनों में मत बनाइए, ठीक है। इस मुद्रा को बनाने के लिए हमें जाड़े का समय परफेक्ट होता है, क्योंकि उस समय हमारे शरीर में ठंड लगती है। ठंड से बचने के लिए इस मुद्रा को आप बना सकते हैं। इस मुद्रा को अगर गर्मी में आप बना रहे हैं वेट लॉस के लिए, तो बहुत हो तो 10 से 15 मिनट बनाइए। जाड़े में से 40 से 45 मिनट बनाया जा सकता है। इस मुद्रा को जाड़े में भी दिन में बनाइए, रात को नहीं। अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लग रहा है तो हमारे वीडियो को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और अपने दोस्तों तक शेयर कीजिए। धन्यवाद।